Hello students, good evening all of you. Welcome you all to the Winning Edge YouTube channel. So today we'll be starting the live session for the Sainik School and the Rashtriya Military School students, and the topic for today's live session is prepositions. So just let me know if I'm audible, if the audio is clear, students. Good evening everyone. Seema Sharma, Suman, Ravi Kumar, good evening. Virat Chauhan, good evening everyone. Lavanya, good evening. Ashutosh, okay. Parth, you are from Uttarakhand, very good to see you. Hetal, okay. Bhavya is there, Pooja is there, okay, fine. Thank you if I'm audible. So let's not waste time, we are already 10 minutes late. So let's begin with today's session on the topic prepositions. Okay, good evening everyone. Good evening Piyush, everyone good evening. Okay, not wasting any time. So today we'll be understanding in English, what are prepositions? Okay, what are prepositions? So firstly, let's look at a few sentences and you are going to identify that what are the prepositions in the sentences that I have written for you here on the screen. Okay, so let's look at few of these sentences like, he swam across the pool. What is the preposition in this sentence? Okay, so I'll define what is a preposition, but first you try to identify that what are the prepositions in the sentences that are written here in front of you. Take your brother with you. It's always cold in January. So we are using certain prepositions in some of these sentences. Okay, so let's look at the first sentence. He swam across the pool. So what is the preposition here? Across is the preposition. Take your brother with you. ठीक है, अपने ब्रदर को अपने साथ लेके जाओ. टेक योर ब्रदर विद यू. सो व्हाट इज द प्रेपोजिशन? प्रेपोजिशन क्या है उसमें? यू कैन आइडेंटिफाई एंड आई एम सीइंग योर आंसर्स इन द चैट विंडो. वेरी गुड. विद यू, विद इज अ प्रेपोजिशन. इट्स ऑलवेज कोल्ड इन जनवरी. इन इज अ प्रेपोजिशन. आई होप यू कैन आइडेंटिफाई द प्रेपोजिशन इन दीज सेंटेंसेस. बाय मी अ प्रेजेंट ऑन माई बर्थडे. ओके, so what kind of questions you get in exams, you have to choose the correct preposition in a sentence on, and for that we have to learn all the rules of the prepositions. ki hum kahan pe on preposition lagate hain, kahan pe hum in preposition lagate hain, sare rules jo hain hame aaj ki class mein samajhne hain. The sculpture hangs on the wall. Why not in the wall? Why not at the wall? He is waving at you. Okay, they stare, वो देख रहे हैं, they are staring into the darkness. Okay, she had knowledge of physics. We are sorry for your loss. ठीक है, yes. Divyansh, very good. Harshit, very good. You can identify the prepositions in all these sentences right from this word. Across, with, in, on, at, into, few of the prepositions. Okay, that you have to have just identified in the slide written here. For is a preposition, on is a preposition, in is a preposition. So now when you have identified these prepositions, then who knows that what is the definition of prepositions or why are prepositions used in a sentence? Because in the word preposition there is one part pre and one part is position. ठीक है, preposition को अगर हम break करते हैं तो pre और position है ना, यही बनता है. तो प्रेपोजिशन की डेफिनेशन क्या हो जाती है? व्हाट इज अ प्रेपोजिशन, है ना? क्यों यूज कर रहे हैं हम प्रेपोजिशंस को सेंटेंसेस में? ठीक है, तो प्रेपोजिशन एक ऐसा वर्ड है जो कि बताता है पोजिशनल रिलेशनशिप ऑफ अ नाउन और अ प्रोनाउन इन अ सेंटेंस. क्या बताता है? पोजिशनल रिलेशनशिप ऑफ अ नाउन और प्रोनाउन इन अ सेंटेंस. या हम क्या बोल सकते हैं? अ प्रेपोजिशन इज अ वर्ड प्लेस्ड बिफोर अ नाउन और अ प्रोनाउन to show in what relation the person or thing denoted by stands in regard to something else. To simply hum samajhne ke liye kya bolte hain? Positional relationship batate hain preposition. Theek hai, kisi bhi sentence mein noun ya pronoun ki positional relationship jo hai prepositions batate hain. Is that clear to everyone? What is a preposition? Theek hai, jaise maine bola who is in the room, who is, maine bola in the class, या हु इज इन द रूम, कुछ भी बोला है ना, कौन कौन है. तो इन क्या है यहाँ पे? हु इज इन द क्लास, हु इज इन द रूम. तो इन क्या है? प्रेपोजिशन है. सो इट इज अ वर्ड प्लेस्ड बिफोर अ नाउन और अ प्रोनाउन टू शो इन व्हाट रिलेशन द पर्सन और थिंग डिनोटेड बाय स्टैंड्स इन रिगार्ड टू समथिंग एल्स, और इट इज डिनोटिंग द पोजिशनल रिलेशनशिप. ठीक है, सो लेट्स लुक एट अ डायग्राम एंड अंडरस्टैंड दैट
In is a preposition. We are seeing a ball that is in the box. So, in is a preposition. We are seeing a ball that is on the box. So, on is a preposition. We are seeing a ball that is below. Niche hai, under the box. Under is a preposition. Behind, matlab piche. Behind is a preposition. Aage, in front of is a preposition. Yahan pe uske saath hai, uske adjacent hai. So, next to is a preposition. ठीक है, सो ऑल दीज आर एग्जाम्पल्स ऑफ प्रेपोजिशंस, इन, ऑन, अंडर, बिहाइंड, इन फ्रंट ऑफ, नेक्स्ट टू, ऑल दीज आर एग्जाम्पल्स चिल्ड्रन ऑफ प्रेपोजिशंस. इज दैट क्लियर टू यू, व्हाट इज अ प्रेपोजिशंस? ठीक है, देयर डिफरेंट प्रेपोजिशंस लाइक सिंस इज अ प्रेपोजिशन, फॉर इज अ प्रेपोजिशन, फ्रॉम इज अ प्रेपोजिशन. ओके, ऑल दीज आर डिफरेंट काइंड ऑफ प्रेपोजिशंस. सो देन व्हाट डू वी मीन बाय द टर्म ऑब्जेक्ट ऑफ अ प्रेपोजिशन? ओके, the noun or pronoun before which a preposition is placed is called the object of the preposition. क्या मतलब है? We stay near the airport. हमने क्या बोला? We stay near, आपका क्या है? Preposition है. हमने बोला we stay near the airport. ठीक है? So that is the object of the preposition. Pizza comes from Italy. तो from तो आपका preposition है. Pizza कहाँ से आता है? Italy से. The cat jumped into the, हमारा preposition है, the cat jumped into the well, into हमारा preposition है, but हम क्या बात कर रहे हैं, what is the object of the preposition, the noun or pronoun before which a preposition is placed is called the object of the preposition, the bus will stop at Shimla, at हमारा क्या है, preposition है, the concert was held for charity, all these are examples of preposition. बट जो भी उसके द नाउन और प्रोनाउन जो उससे पहले आ रहा है, बिफोर विच अ प्रेपोजिशन इज प्लेस्ड, तो ये आपकी प्रेपोजिशन है. ठीक है, तो इससे पहले जो भी आपका नाउन और प्रोनाउन है उसे हम क्या बोलते हैं? ऑब्जेक्ट ऑफ द प्रेपोजिशन. सो यू कैन टेल मी व्हाट इज द प्रेपोजिशन इन दिस सेंटेंस? डोंट लीन अगेंस्ट द वॉल. इज देयर एनी प्रेपोजिशन इन दिस सेंटेंस? यस, अगेंस्ट इज द प्रेपोजिशन. द कार वॉज पार्क्ड नियर द टेम्पल. व्हाट इज द प्रेपोजिशन इन दिस? Near is the preposition. The Taj Mahal is in Agra. What is the preposition? In is the preposition. है ना, ये सारे आपके prepositions हैं. और जो उससे पहले जो है आपके noun या pronoun है उनको क्या बोलते हैं? They are called the object of the preposition. Okay? So you have understood this term. Now let us understand that what are the various types of preposition. ठीक है, preposition के क्या क्या types होते हैं? सिंपल प्रेपोजिशंस, जिनको क्या बोलते हैं? फंडामेंटल प्रेपोजिशंस. ठीक है, सिंपल प्रेपोजिशंस आर द बेसिक वर्ड्स विच आर नॉट फॉर्म्ड फ्रॉम एनी अदर वर्ड्स. ठीक है, सिंपल प्रेपोजिशन, सबसे पहले समझते हैं सिंपल प्रेपोजिशंस के क्या क्या एग्जांपल्स हैं. एंड दे आर यूज्ड टू डिनोट प्लेस, टाइम, एक्सेट्रा. जो आपका एक्शन हुआ वो कहाँ पे हुआ, कब हुआ, उसके लिए हम यूज करते हैं सिंपल प्रेपोजिशंस. ओके, सिंपल प्रेपोजिशंस के एग्जाम्पल्स क्या क्या हो सकते हैं? जैसे कि at, by, for, all these are examples of simple prepositions. From, in, into, ये सब के सब जो हैं, all these are examples of simple prepositions. तो अभी हम sentences practice करेंगे जहाँ पे we have to choose that when will you put at, when will you put by. ठीक है, कब आप into लगाते हैं, कब आप in लगाते हैं, ये जितने भी prepositions यहाँ पे written है, out, over, till, ठीक है, to, up, upon, with, under, down, all these are examples, children, of simple preposition, है ना? So the first category of prepositions is simple prepositions, ठीक है? उसके बाद next category of prepositions कौन सा होता है? Do you know all the category of prepositions? ठीक है? Next category of prepositions is compound prepositions, ठीक है? सिंपल प्रेपोजिशंस आते हैं, फिर नेक्स्ट आते हैं कंपाउंड प्रेपोजिशंस. तो इन ये वाले इसमें कौन कौन से वर्ड्स आते हैं? इसमें होता है प्रीफिक्स प्लस नाउन और एडजेक्टिव और एडवर्ब. ठीक है, लेट्स क्विकली लुक एट सम ऑफ द एग्जांपल्स ऑफ कंपाउंड प्रेपोजिशंस, लाइक अबाउट, लाइक अबव, लाइक अक्रॉस. ये सारे हैं एग्जाम्पल्स ऑफ कंपाउंड प्रेपोजिशंस. वर्ड्स फ्रॉम बी जैसे कि बिटवीन, बियॉन्ड, बिफोर, बिहाइंड, बिसाइड, बिसाइड्स, ये सारे हैं कंपाउंड प्रेपोजिशन. बीनीथ, वॉकिंग टूवर्ड्स यू, है ना, इनसाइड, आउटसाइड, ये सारे के सारे, अगेंस्ट, आफ्टर, अराउंड, ये सारे हैं एग्जाम्पल्स ऑफ कंपाउंड प्रेपोजिशंस. तो फर्स्ट कैटेगरी हो जाती है सिंपल प्रेपोजिशंस, सेकेंड कैटेगरी हो जाती है कंपाउंड प्रेपोजिशंस, और तीसरी कैटेगरी प्रेपोजिशंस की होती है फ्रेजल प्रेपोजिशंस, या हम उनको क्या बोल सकते हैं? वी कैन ऑल्सो कॉल देम एज ग्रुप प्रेपोजिशंस.
प्रेपोजिशंस, ठीक है, ग्रुप प्रेपोजिशंस इनको बोलते हैं। तो प्रेपोजिशन के साथ ऑब्जेक्ट और मॉडिफायर लग जाता है, जैसे कि हमारा एग्जाम्पल हो सकता है इन प्लेस ऑफ, ठीक है। तो हमने इसमें दो या दो से ज्यादा वर्ड्स को ज्वाइन करा, सो ये बन जाते हैं फ्रेजल प्रेपोजिशंस या ग्रुप प्रेपोजिशंस। ओके, अकॉर्डिंग टू, ठीक है, अकॉर्डिंग टू, इन अकॉर्डेंस विद, इन प्लेस ऑफ, ये सब कैसे हैं? ऑल दीज आर एग्जाम्पल्स ऑफ द थर्ड कैटेगरी ऑफ प्रेपोजिशंस दैट आर कॉल्ड एज ग्रुप प्रेपोजिशंस बोलते हैं, या हम इनको क्या बोलते हैं, फ्रेजल प्रेपोजिशंस। तो तीन कैटेगरी के प्रेपोजिशन समझ आए आपको, सिंपल प्रेपोजिशंस जो हमने करे, उसके बाद जो आपने करे कंपाउंड प्रेपोजिशंस, एंड थर्ड कैटेगरी इज फ्रेजल और ग्रुप प्रेपोजिशंस। ओके, चलिए अब हम जल्दी से समझेंगे जो हमारे कॉमन प्रेपोजिशंस हैं उनके बारे में। सो हम प्रेपोजिशंस को कैटेगराइज करते हैं लाइक प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस, प्रेपोजिशन ऑफ टाइम, एंड प्रेपोजिशन ऑफ डायरेक्शन, है ना। तीन तरह के आपके, हम बेसिकली इन तरह से प्रेपोजिशंस को कैटेगराइज करते हैं, प्लेस, टाइम और डायरेक्शन। अब प्लेस का मतलब क्या है, ठीक है, प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस हम कब यूज करते हैं? इट इज यूज टू टेल अस द नेम ऑफ प्लेसेस, या जो हमारा एक्शन हुआ वो कहाँ पे हुआ, या जो हम किसी चीज के बारे में बात कर रहे हैं वेयर इज अ पर्टिकुलर थिंग लोकेटेड, है ना। तो दे आर यूज विद द नेम्स ऑफ प्लेसेस टू टेल अस वेयर द एक्शन एक्चुअली टुक प्लेस। सो फर्स्ट लेट अस टॉक अबाउट प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस, ठीक है। तो प्लेस का मतलब क्या है, जैसे कि आपने बोला कि हम किसी लोकेशन की बात कर रहे हैं, ठीक है, सो यू आर टॉकिंग अबाउट अ फिजिकल लोकेशन। तो आप कैसा, किस तरह से प्रेपोजिशन इन को यूज कर सकते हैं? सबसे पहले हम समझ रहे हैं प्रेपोजिशन इन, ठीक है, हम बात कर रहे हैं प्लेस की। सो हु कैन गिव मी एग्जाम्पल ऑफ यूज ऑफ प्रेपोजिशन इन, ठीक है, प्रेपोजिशन इन को यूज करना है, एंड वी आर टॉकिंग अबाउट प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस, वी आर टॉकिंग अबाउट अ लोकेशन। सो आपने बोला आई वॉज ट्रैवलिंग इन अ कार, आई वॉज ट्रैवलिंग इन अ टैक्सी, इसी तरह से आप यूज करते हो इन अ कार, ठीक है, आई वॉज ट्रैवलिंग इन अ कार, ठीक है। या आपने यूज करा प्रेपोजिशन जैसे कि इन द वर्ल्ड, इन वॉटर, इन द सी, ओके। सो इस तरह से आप प्रेपोजिशन इन को यूज कर सकते। तो फर्स्ट रूल क्या है प्रेपोजिशन इन को यूज करने का, वेन वी आर टॉकिंग अबाउट फिजिकल लोकेशंस, ठीक है, तब हम यूज कर सकते हैं प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस इन को, है ना, पहला रूल हो गया। देन नेक्स्ट हम इनको कैसे यूज कर सकते हैं, जैसे कि आपने बोला आई लिव इन, कहाँ पे, आप किसी सिटी में रहते हो, ठीक है, सो आपने बोला आई लिव इन इंडिया, ठीक है। सो वेन यू आर टॉकिंग अबाउट लिविंग इन अ सिटी, वेन यू आर टॉकिंग अबाउट लिविंग इन अ कंट्री, ओके, सो आप प्रेपोजिशन तभी भी इनको यूज करते हो। सो यू ऑल कैन फ्रेम सेंटेंसेस विद प्रेपोजिशन इन, एंड आई विल रीड आउट योर सेंटेंसेस वेन यू आर यूजिंग अबाउट यूजिंग प्रेपोजिशन इन, दैट इज फॉर अ एनक्लोज स्पेस भी हो सकता है ना, या हो सकता है कि वेन यू आर टॉकिंग अबाउट लिविंग इन अ सिटी, लिविंग इन अ कंट्री, ठीक है। जैसे आपने क्या बोला, बिल्कुल करेक्ट है, आपने बोला आई लिव इन अमेरिका, करेक्ट है, या यहाँ पे सेंटेंस है माई फादर वॉज बॉर्न इन मुंबई, ओके, लेट्स गो फॉर अ वॉक इन द फॉरेस्ट, ठीक है, लेट्स गो फॉर अ वॉक इन द फॉरेस्ट, ओके, नॉट ऑन द फॉरेस्ट बट इन द फॉरेस्ट, ठीक है। या आपने बोला द डॉग इज, डॉग कहाँ पे है, गार्डन में, है ना, डॉग इज इन द गार्डन। द क्लोथ्स आर इन द वार्डरोब, आपके कपड़े कहाँ पे हैं, आपके वार्डरोब के अंदर, ओके, यस, आई वॉज इन क्लास, माई मदर वॉज बॉर्न इन कोलकाता, वेरी गुड, ओके, ममता देवी बिल्कुल करेक्ट है, ध्रुव सिंह राजपूत बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। देर इज अ बुक शॉप इन द शॉपिंग सेंटर, है ना, शॉपिंग सेंटर में एक बुक शॉप है। द चिल्ड्रन आर प्लेइंग इन द पार्क, कहाँ पे खेल रहे हैं, ठीक है। So we use in to talk about a place that is inside a bigger space such as a box, a house, a city or a country. है ना, बहुत सिंपल है in preposition. Okay, in preposition is used for enclosed space or a place which is surrounded by boundaries. Okay, so all these are the examples for the use of preposition of place that is in. Then और कैसे use करते हैं हम majorly, जब भी हम बात करते हैं सिटीज की, टाउन्स की, स्टेट्स की, तब हम इन प्रेपोजिशन यूज करते हैं, ठीक है। और जब हम डायरेक्शंस की भी बात करते हैं तभी भी हम इन प्रेपोजिशन यूज करते हैं, ओके। जैसे आपने बोला यस द डॉग इज इन द गार्डन, डॉग अभी कहाँ पे है, वेरी गुड, हु हैज फ्रेम्ड दिस सेंटेंस, ग्रेसी हैज फ्रेम्ड दिस सेंटेंस, करेक्ट, ठीक है। सो इट इज यूज्ड विद सिटीज,
towns, states, countries and continents. जैसे कि sentence क्या है, they used to live in Himachal Pradesh. Okay? Some people are standing in the street. Okay? It is used with directions. अगला rule क्या है? Direction के साथ. उसका घर east direction में है, north direction में है, तभी भी हम in लगाते हैं. ठीक है? Yes, I live in Patna is the correct sentence. Someone has framed this sentence in the chat window. That is correct. Okay? His house is in the north. So it is used with direction. It is used with streets, roads. Again, the rule of preposition of place, that is in. Next, aa jaate hain at preposition. Hai na? Ab in or at mein we don't have to get confused. Then when do we use at? At hum preposition ko use karte hain exact kuch batane ke liye, exact point batane ke liye. ठीक है. और एट प्रेपोजिशन को हम यूज करते हैं जब हम बताते हैं वी टेल अबाउट अ पार्ट ऑफ अ रोड और अ स्ट्रीट. ठीक है. जैसे आपने बोला, फॉर एग्जांपल आपने सेंटेंस बोला, ठीक है, द प्लेन लैंडेड एट लंदन एयरपोर्ट. अब यहां पे आपने इन नहीं लगाना, द प्लेन लैंडेड इन लंदन एयरपोर्ट नहीं करना, बिकॉज एट प्रेपोजिशन जो आपको बता रहा है एग्जैक्ट पॉइंट, क्या बता रहा है, एग्जैक्ट पॉइंट बता रहा है. ठीक है. The train stopped at New Delhi railway station. ठीक है, exact जगह आप बता रहे हो यहाँ पे. ठीक है. और इस sentence में जैसे कि हमने यहाँ पे बोला some people are standing at the corner of the street. ठीक है. My house is at the end of this lane. तो यहाँ पे क्या rule है, at preposition is used. Yes, come to my home at 7 o'clock, शिवांगी ने बताया है. बिल्कुल वो at 7 o'clock करेक्ट है. जब हम टाइम के बारे में बात करेंगे then I will tell you about that. है ना, your sentence is absolutely correct शिवांगी. Some people are standing at the corner of the street. तो at preposition is used for parts of road or street. Like my house is at the end of this lane. Correct? ये दोनों points हो जाते हैं आपके at preposition के. ठीक है. Next, हम at preposition को और कैसे कैसे यूज कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल आपने बोला अभी आप काम कर रहे हो, तो आपने क्या बोला, आई एम एट वर्क. ओके, शी इज वर्किंग एट होम टूडे, वो आज घर से ही काम कर रही है. द चिल्ड्रन आर एट स्कूल. सी यू एट द बस स्टॉप. ठीक है, नॉट सी यू इन द बस स्टॉप. दे आर एट द एयरपोर्ट, एग्जैक्ट प्लेस आप बता रहे हो. I met him at a party. आप उसे कहाँ पे मिले, You met him at a party. है ना. So all these are examples of the correct usage of the preposition at, that is a preposition of place. Next आ जाते हैं on preposition. अब on preposition हम और कहाँ कहाँ पे use करते हैं, When we talk about something like, something is kept on something, like you say there is a ग्लास ऑन द टेबल. तो आप सरफेस के ऊपर बात कर रहे हो, लोकेशन ऑफ समथिंग ऑन अ सरफेस. सपोज आपने बोला कि आपकी बुक्स जो हैं बेड पे रखी हुई हैं या टेबल पे रखी हुई हैं, तो आप ऑन प्रेपोजिशन यूज करोगे कि योर बुक्स, है ना, कहाँ पे हैं, एक चीज के सरफेस पे रखी हुई हैं, है ना. तो आपकी बुक्स कहाँ पे रखी हुई हैं, टेबल पे रखी हुई हैं. सो योर बुक्स आर ऑन द टेबल. ओके. या आपने बोला कि आप, यू आर स्टेइंग इन अ फ्लैट और आप फोर्थ फ्लोर पे रहते हो, तो वी लिव ऑन द फोर्थ फ्लोर. ओके. या यू आर सीइंग ऑन द वॉल, देर आर सर्टन पेंटिंग्स, सर्टन पिक्चर्स दैट आर पुट अप ऑन द वॉल, सो यू कैन से दैट आई सॉ द पिक्चर्स, या द पिक्चर्स वर ऑन द वॉल. ओके. या समबडी सिटिंग ऑन द सर्फेस ऑफ अ फ्लोर, है ना, जमीन पे, तो आपने बोला ही लाइक्स टू सिट ऑन द फ्लोर. ओके, बिल्कुल करेक्ट है. इट्स अंशु का, द बॉल इज ऑन द टेबल. ओके, चॉक इज ऑन द टेबल. एनीथिंग दैट इज केप्ट ऑन द सर्फेस देन वी यूज ऑन प्रेपोजिशन. ओके, समथिंग इज देयर ऑन द वॉल, ऑन द वॉल, है ना, समथिंग इज देयर ऑन योर टेबल, समथिंग इज देयर ऑन द फ्लोर, समथिंग इज देयर ऑन द चेयर. ठीक है, ऑन प्रेपोजिशन इज यूज वेन यू टॉक अबाउट द लोकेशन ऑन अ सर्फेस. सो लेट्स सी व्हाट ऑल सेंटेंसेज आर हैव यू फ्रेम फॉर ऑल. ओके, वाईटी गेमिंग इज देयर. यस, माई पेंसिल इज ऑन द टेबल. पूजा साहू, एब्सोल्युटली करेक्ट. रानी सिंह, द बुक्स आर केप्ट ऑन द टेबल, दैट इज करेक्ट. ठीक है, सो वी लिव ऑन द फिफ्थ फ्लोर. ओके, ऑल दीज आर द यूज ऑफ द ऑन प्रेपोजिशन. ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट जो है ऑन प्रेपोजिशन का हम कैसे यूज कर सकते हैं, जैसे कि यू आर टॉकिंग अबाउट
अ पब्लिक ट्रांसपोर्ट, है ना, आप बस से जाते हो, आप कार से जाते हो, आप किसी पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बात कर रहे हो, तो तभी भी हम ऑन यूज कर सकते हैं. जैसे कि ही इज ऑन द बस राइट नाउ, अभी वो बस पे है. यू कांट मेक फोन कॉल्स ऑन अ प्लेन, ठीक है, जब आप प्लेन पे होते हो तब आप कॉल नहीं कर सकते. दे गो टू स्कूल ऑन द ट्रेन, ठीक है. हेयर ऑल्सो वी हैव यूज ऑन सम टाइप्स ऑफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट ऑल्सो वी कैन यूज द ऑन प्रेपोजिशन. अब उसके अलावा और कौन कौन से prepositions होते हैं, जैसे कि under is a preposition, over is a preposition, inside is a preposition, outside is a preposition, then above, below, all these are prepositions. जैसे कि आपने बोला the cat is under the table, है ना, table के नीचे है. put the sandwich over there, वहां पे रख दो, over there, है ना. so exam में when you get, you don't have to confuse. You don't have to get confused. You have to choose the correct option. The key is locked inside the car. ठीक है, in the car नहीं, inside the car is the better preposition. कि जो चाबी है वो आपकी कहाँ पे रह गई है, inside the car. They stepped outside the house. वो घर से बाहर निकले. Okay. The river is flowing above the danger sign. है ना, जो danger sign होता है उसके ऊपर पानी आ गया है river में. तो the river is flowing above the danger sign. He is waving at you from below the stairs. नीचे से, है ना, he is waving at you from below the stairs. All these are also, children, examples of prepositions. Okay? Somebody has made the sentence that cat is under the table. That is very good. And put the fruits inside the refrigerator. That is also correct. कि fruits को आप fridge के अंदर रख दो. Put the fruits inside the refrigerator. So Anshu Shukla has made that. That is also correct. Okay, yes, the glasses are kept on the table. Very good. Seema has made that sentence. That is correct. So you have understood the use of under, over, inside, outside, above and below, which are also prepositions of place. So as you can see in the pictures just over here, few of the other prepositions like between, है ना, दो के बीच में. सपोज आई एम सेइंग राजेश मिश्रा इज सिटिंग बिटवीन सुमन एंड मनोज, तो दो के बीच में जब होता है बिटवीन होता है. कोई किसी से आगे होता है, हर्षित इज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ मुस्कान, आगे है. सपोज आप पिक्चर में देख रहे हो कि एक एप्पल है एक बुक के आगे, सो एप्पल इज केप्ट इन फ्रंट ऑफ द बुक. हेयर द एप्पल इज बिहाइंड द बुक. हेयर द चेयर इज टू द लेफ्ट, है ना, समटाइम द चेयर कैन बी टू द राइट. ओके, सो बिटवीन, इन फ्रंट ऑफ, बिहाइंड, देन अंडर, है ना, नीचे, अंडर या बिलो, ऑन द सर्फेस, ऑन, है ना, बुक के ऊपर रखा है, सर्फेस के ऊपर रखा है, देन नेक्स्ट टू, और दिस इज टू द लेफ्ट एंड दिस इज टू द राइट. ऑल दीज आर ऑल्सो एग्जाम्पल्स ऑफ प्रेपोजिशंस. ये सारी के सारी क्या है, ऑल दीज आर प्रेपोजिशंस. देन सम मोर प्रेपोजिशंस लाइक अबव, है ना, समथिंग इज अबव माई हेड, समथिंग इज बिहाइंड मी, जैसे मेरे पीछे ये स्क्रीन है, सो द स्क्रीन इज बिहाइंड मी. ओके, समथिंग इज बिलो, कोई चीज नीचे है ना, बिलो, यू कैन सी बिलो, ये सब एक लाइन में है, और दिस पर्सन इज बिलो, और दिस पर्सन इज बिटवीन दिस एंड दिस, है ना, दो के बीच में होता है बिटवीन. दिस इज इन, जैसे कि एक ब्लॉक आप बोल रहे हो कि द ग्रीन ब्लॉक इज इन, है ना, उसके बीच में है. देन जब बहुत सारे लोगों के बीच में होता है तो हम बोलते हैं अमंग, ठीक है, इतने सारों के बीच में होते हैं अमंग. ओके, और दो के बीच में होता है बिटवीन. हेयर यू आर सीइंग अराउंड, चारों तरफ है अराउंड. ओके, somebody is sitting on the seesaw, है ना, कोई उसके नीचे है तो अंडर हो गया, यहाँ पे ऊपर है तो ऑन, है ना, सरफेस के ऊपर है. देन दिस इज असाइड एंड दिस इज इन फ्रंट ऑफ, जैसे बिहाइंड, है ना, पीछे, जैसे मेरे पीछे तो बिहाइंड, मेरे आगे तो इन फ्रंट ऑफ. सो यू कैन सी द पिक्चर्स एंड जस्ट अंडरस्टैंड द यूसेज ऑफ ऑल दीज कॉमन prepositions. Like, very good, Manoj is saying the table is between the chairs, है ना, जो table है वो chairs के बीच में है, जैसे कि आपने previous वाली slide में देखा था, the table is between the chairs. Yes, the correct, the tree is behind the house. Rani Singh has framed the sentence, the tree is behind the house. जो पेड़ है वो पीछे है, that is behind. Okay, so suppose this boy is standing behind this boy, है ना, पीछे खड़ा हुआ है. So next prepositions आ जाता है, एक और हमें समझना है, above, है ना, अबव एक इंपॉर्टेंट प्रेपोजिशन है. अबव का मुंह पर मतलब होता है हायर लेवल, है ना, व्हेन समथिंग इज एट अ हायर लेवल देन समथिंग, ठीक है, तो हम यूज कर सकते हैं प्रेपोजिशन को अबव. जैसे कि
जैसे कि शेल्व्स हैं, है ना, आपके किचन में शेल्व्स हैं या आपके रूम में शेल्व्स हैं, तो आपके स्टडी टेबल के ऊपर शेल्व्स हैं, तो आप यूज कर सकते हो देयर आर टू शेल्व्स अबव द स्टडी टेबल. ओके, शी हंग द कैलेंडर अबव द डेस्क. आपका स्टडी डेस्क है, उसके ऊपर कैलेंडर लगा हुआ है. या हर लेवल ऑफ इंटेलिजेंस इज अबव ऑल. सबके इंटेलिजेंस लेवल से उसका इंटेलिजेंस लेवल जो है सबसे ज्यादा है, तो हमने यूज करा अबव. एंड हम अबव प्रेपोजिशन को और कैसे यूज कर सकते हैं, कंपैरिजन के लिए. जब हम दो चीजों में कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है, जैसे आप टेम्परेचर में कंपेयर कर रहे हो, जैसे कि आप किसी वन पर्सन और सेकेंड पर्सन की हाइट में कंपेयर कर रहे हो, ठीक है, तो आप डिफरेंट केसेस में अबव प्रेपोजिशन को भी यूज कर सकते हो. लाइक आपने बोला टुडे टेम्परेचर इज अबव नॉर्मल. जितना नॉर्मल टेम्परेचर होता है उससे ज्यादा टेम्परेचर है, तो हम यूज कर सकते हैं अबव को. इज दैट क्लियर? ठीक है, सो व्हेन समथिंग इज एट अ हायर लेवल तब हम अबव प्रेपोजिशन को यूज करते हैं, और हम कंपैरिजन पर्पसेस के लिए भी अबव को यूज करते हैं. अबव का मतलब है मोर देन. जैसे देन से हम कंपेयर करते हैं तो अबव का मतलब होता है मोर देन. तो हमने यूज करा टुडे टेम्परेचर इज अबव नॉर्मल. सो प्लीज प्रैक्टिस एंड मेक सेंटेंसेस फॉर अबव प्रेपोजिशन ऑल्सो. ओके, नेक्स्ट आता है प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस ऑन. अब ऑन को हमने कुछ रूल्स ऑन के समझे हैं. देर आर फ्यू मोर रूल्स फॉर ऑन प्रेपोजिशन लाइक, ठीक है, ऑन हम और किस पर्पस के लिए यूज करते हैं, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द एरिया ऑफ अ लैंड और अ प्लेस वेयर समथिंग इज. ठीक है, ही स्पेंट अ फ्यू डेज ऑन एन आइलैंड. दे बिल्ट देयर हाउस, उन्होंने अपना घर बनाया ऑन अ ब्यूटिफुल पीस ऑफ लैंड. एक लैंड के टुकड़े के ऊपर उन्होंने अपना घर बनाया. There is a school on the outskirts of the city, not in, not at, not from. There is a school on the outskirts, city के बाहर, है ना, वहाँ पे एक school है. So हम बात कर रहे हैं एक particular area of land और place की, जहाँ पे कुछ हो है, जहाँ पे कोई चीज है, ठीक है. The hotel stands on the banks of a river, ठीक है. Here all we are using the preposition of place on, ठीक है. नेक्स्ट इसके बाद आ जाते हैं एट प्रेपोजिशन पे, ठीक है. तो किसी ने एट प्रेपोजिशन के मुझे स्टार्टिंग में सेंटेंसेस बताए थे, दैट वाज एब्सोल्युटली करेक्ट, क्योंकि एट हम बताते हैं टाइमिंग के साथ, है ना, एग्जैक्ट टाइम के साथ, हमारे क्लॉक के टाइम के साथ, कि कितने बजे कुछ होता है. सपोज आपकी कोई क्लास है, इतने बजे एग्जैक्ट होती है ना, तो आप एग्जैक्ट टाइमिंग के लिए एट प्रेपोजिशन को यूज कर सकते हैं. सो एट इज यूज टू इंडिकेट व्हेन समथिंग हैपेंस, ठीक है, और एट को हम यूज कर सकते हैं विद पीरियड्स ऑफ द ईयर एंड पीरियड्स ऑफ द डे, फेस्टिवल्स एक्सेट्रा. दे ऑफन गो आउट एट नाइट. आई यूजुअली ईट लंच एट 12 PM. शी मैरिड एट द एज ऑफ 20. एग्जैक्ट आप टाइम बता रहे हैं. ही डज नॉट स्टडी एट नाइट, ठीक है, तो पीरियड ऑफ द ईयर के साथ, पीरियड ऑफ द डे के साथ, या हम क्लॉक टाइमिंग के साथ. ओके, रानी सिंह का करेक्ट है. माई क्लास इज एट 6 PM. ओके, वेरी गुड. देन अदर्स कैन ऑल्सो फ्रेम सेंटेंसेज यूजिंग द प्रेपोजिशन ऑफ टाइम एट. अगर हम कोई फेस्टिवल का एग्जाम्पल ले रहे हैं, है ना, कि एग्जैक्ट कि इस समय ऐसा होता है. वी विजिट आवर फैमिली एंड फ्रेंड्स कब, एट क्रिसमस. तो क्या क्या रूल है एट के, क्लॉक टाइम के साथ, पीरियड ऑफ द ईयर के साथ, पीरियड ऑफ द डे के साथ, और फेस्टिवल्स के साथ आप एट प्रेपोजिशन को यूज कर सकते हैं. ओके, नेक्स्ट, प्रेपोजिशन ऑफ टाइम में हम ऑन प्रेपोजिशन को कब यूज करते हैं. अब सपोज आपका बर्थडे कब होता है, ठीक है, कोई इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर रहे हैं, हम कोई इंपॉर्टेंट एनिवर्सरीज की बात कर रहे हैं, तब हम कौन सा प्रेपोजिशन यूज करते हैं बच्चों, वी यूज द प्रेपोजिशन ऑन. ठीक है, डेट्स के साथ, डेज के साथ, बर्थडेज के साथ, एनिवर्सरीज के साथ, ठीक है, हम कौन से प्रेपोजिशन यूज करते हैं, यू हैव टू लर्न ऑन प्रेपोजिशन. सो यू ऑल कैन टेल मी व्हेन इज योर बर्थडे, कैन यू टेल मी व्हेन इज योर बर्थडे, यू हैव टू यूज ऑन प्रेपोजिशन. ठीक है, तो कैसे बोलेंगे आप, माय बर्थडे इज ऑन जनवरी 18th, ठीक है, या आपकी सपोज डांस क्लास होती है मंडे मॉर्निंग को, सो आई हैव अ डांस क्लास ऑन मंडे मॉर्निंग, ठीक है, या समथिंग इज हैपनिंग ऑन अ स्पेशल डे, तो आपने बोला ऑन क्रिसमस डे, तो सब में क्या यूज करते हैं हम, ऑन प्रेपोजिशन. जैसे यहाँ सेंटेंस है, अनामिकाज बर्थडे इज ऑन जनवरी 18th.
We usually go out on Saturday evening. Saturday evening को हम घूमने जाते हैं. We have a special class on Christmas day. सब में हमने कौन सा preposition use करा? We have used on preposition. ठीक है, तो क्या rule मैंने बताया on preposition का? It is used with dates, days, birthdays and anniversaries. Okay? We went to see a movie on Tuesday. एक particular, है ना, particular day of the week. We went to see a movie on Tuesday. आपने ये काम मंडे को करा, आपने ये काम ट्यूजडे को करा, ठीक है? We congratulated him on his birthday. उसके बर्थडे पे, उसकी एनिवर्सरी पे हमने उसको कॉन्ग्रेचुलेट करा. तो कौन सा प्रपोजिशन आएगा? ऑन. ओके, हर्षित इज सेइंग माय बर्थडे इज ऑन 25th मार्च. ओके, सुमन इज सेइंग माय बर्थडे इज ऑन 24th जनवरी. ओके बेटा, वेरी गुड. ओके, वी गेव देम अ गिफ्ट ऑन देयर 25th मैरिज एनिवर्सरी. कब दिया आपने उनको गिफ्ट? ऑन देयर मैरिज एनिवर्सरी. तो इन सब में, ऐसे सेंटेंसेस में हम प्रपोजिशन ऑफ टाइम यूज कर रहे हैं ऑन. तो क्या इंपॉर्टेंट याद रखना है आपने, क्या रूल याद रखना है प्रपोजिशन ऑफ टाइम के लिए? जब हम बात कर रहे हैं मंथ्स की, ईयर्स की, सेंचुरीज की, तब हम लगाते हैं इन. जब हम बात कर रहे हैं डेट्स और डेज की, तब हम प्रपोजिशन लगाते हैं ऑन. और जब हम बात कर रहे हैं शॉर्ट पीरियड्स की, किसी पर्टिकुलर टाइम की, किसी पर्टिकुलर मोमेंट ऑफ टाइम की, तब हम लगाते हैं एट. जैसे अभी हमने सेंटेंसेस में करा कि व्हेन डू वी यूज इन, व्हेन डू वी यूज ऑन एंड व्हेन डू वी यूज एट, है ना. ये सारे रूल्स हमें रिमेंबर करने हैं व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट प्रपोजिशन ऑफ टाइम. ठीक है, अब और क्या क्या प्रपोजिशन हो जाते हैं टाइम के लिए? जैसे आपने यूज करा ड्यूरिंग, ठीक है, जैसे आपने प्रपोजिशन यूज करा अबाउट, अंटिल, थ्रू आउट, ये सारे भी प्रपोजिशन होते हैं. सपोज आपने अपनी छुट्टियों के दौरान, है ना, छुट्टियों के टाइम पीरियड में कुछ सीखा, बॉक्सिंग सीखी, स्विमिंग सीखी, तो आप क्या सेंटेंस बना सकते हो? आई लर्नड हाउ टू डांस ड्यूरिंग द हॉलीडेज. तो हॉलीडेज के टाइम में, है ना, पूरा जो टाइम था, तो उस दौरान, तो ड्यूरिंग प्रपोजिशन यूज हो गया. ठीक है, देन ही यूजुअली अराइव्स अराउंड, ठीक है, अराउंड अंदाजा आपने बोला कि 4 बजे लगभग वो आता है, तो कौन सा प्रपोजिशन यूज हुआ? अराउंड. ही यूजुअली अराइव्स अराउंड 4 PM. इट वॉज अबाउट 6 in the morning व्हेन वी वोक अप. अबाउट, कौन सा प्रपोजिशन यूज किया हमने यहाँ पे? अबाउट. इट वॉज अबाउट 6 in the morning. द स्टोर इज ओपन अंटिल midnight. कब तक स्टोर खुला रहता है? इस टाइम तक, अंटिल midnight. ठीक है, तान्या स्टडीज थ्रू आउट द डे. तान्या पूरा दिन स्टडी करती है. सो यहाँ पे कौन सा प्रपोजिशन यूज करा? थ्रू आउट. ऑल दीज आर प्रपोजिशन ऑफ टाइम. ठीक है, सो ड्यूरिंग, अबाउट, अराउंड, अंटिल, ठीक है, ये सब के सब क्या है? प्रपोजिशन हैं. सो यू हैव टू सी वॉट इज द सेंटेंस टॉकिंग अबाउट. क्यों हमने यहाँ पे थ्रू आउट यूज करा है? कि वो पूरा दिन स्टडी करती है. पूरा दिन मतलब हो गया थ्रू आउट, है ना. इट वॉज, आपने बोला इट वॉज अबाउट 6, मतलब आपको, यू आर नॉट वेरी श्योर, मतलब 6 बजे होंगे, तो आपने क्या बोला? इट वॉज अबाउट 6 in the morning व्हेन वी वोक अप. सो आई होप यू आर क्लियर. सो प्लीज ट्राई टू फ्रेम सेंटेंसेज ऑफ ऑल द प्रपोजिशंस दैट वी आर डूइंग इन टूडेज लाइव क्लास. ओके, देन आ जाते हैं इन प्रपोजिशन. जब हम बात कर रहे हैं डायरेक्शन की या पोजिशन की, है ना, व्हेन द थिंग्स आर इन साइड समथिंग, कोई चीज किसी चीज के अंदर है. जैसे हमने बोला देयर इज अ डायमंड इन हर रिंग, है ना, उसकी रिंग के अंदर डायमंड है. इन दिस रूम देयर आर मेनी कबर्ड्स, इस कमरे के अंदर, है ना, इस कमरे के अंदर बहुत सारे कबर्ड्स हैं. सो व्हेन द थिंग्स आर इनसाइड समथिंग, हम यूज कर सकते हैं प्रपोजिशन इन, है ना. और इन टू प्रपोजिशन फिर हम कब यूज करते हैं? जब कोई चीज बाहर से अंदर जा रही है, है ना, व्हेन समथिंग इज बीइंग केप्ट, और या व्हेन समबडी इज जंपिंग, जैसे कि कोई जंप कर रहा है ना, समबडी इज जंपिंग फ्रॉम आउटसाइड इनसाइड, तो हम प्रपोजिशन इंस्टेड ऑफ इन हम यूज कर सकते हैं इन टू. द बॉय जम्प्ड इन टू द रिवर. ओके, भाविका इज कीपिंग हर मोबाइल इन टू द बैग. ठीक है, अब मोबाइल बाहर है और आप उसको अपने पर्स के अंदर रख रहे हो, अपने बैग के अंदर रख रहे हो, ठीक है. सो कौन सा प्रपोजिशन यूज होगा? इन टू. वेन द थिंग्स आर गोइंग और बींग केप्ट इन साइड फ्रॉम समवेयर, है ना, बाहर से आप अंदर रख रहे हो, देन यू आर यूजिंग द प्रपोजिशन इन टू. ओके, नेक्स्ट हम कब यूज करते हैं प्रपोजिशन ऑफ डायरेक्शन? जैसे हमने यूज करा देयर इज अ ब्यूटीफुल वैस ऑन हर टेबल. ठीक है, तो इट इज यूज्ड टू डिनोट पोजीशन ऑफ अ थिंग,
कोई चीज जो है किसी सरफेस पे कोई चीज टच कर रही है तब आप लगाते हैं प्रेपोजिशन ऑन. द आर्टिस्ट कार्व्ड अ नाइस पिक्चर ऑन द वॉल नॉट इन द वॉल. ठीक है, सो इट इज डिनोटिंग द पोजिशन ऑफ थिंग विद रिस्पेक्ट टू द सरफेस ऑफ समथिंग. तो उसने एक ब्यूटिफुल सी पेंटिंग को कार्व करा या पिक्चर को कार्व करा, किस पे करा, वॉल पे करा, नॉट इन द वॉल बट ऑन द वॉल. क्लियर. देन टॉकिंग अबाउट अदर प्रेपोजिशंस लाइक ओवर प्रेपोजिशंस, जैसे कि एक रिवर है और उसके ऊपर से एक ब्रिज जा रहा है. ठीक है, तो प्रेपोजिशन जो ओवर है वो क्या बता रही है, व्हेन देयर इज अ मोशन इन्वॉल्व्ड अलोंग विद पोजिशन. ओके, देयर इज अ ब्रिज ओवर द रिवर, देयर इज अ शैंडलियर ओवर द टेबल, ऊपर है. ठीक है, तो तब हम प्रेपोजिशन यूज कर सकते हैं ओवर. सो व्हेन देयर इज अ थिंग, कोई ऊपर चीज है बट उसको एग्जैक्टली टच नहीं कर रही है, तब हम कौन सा प्रेपोजिशन यूज कर सकते हैं, वी कैन यूज द प्रेपोजिशन ओवर. ओके, देन जब ऊपर होता है तो हम अबव यूज करते हैं. ठीक है, अबव प्रेपोजिशन मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, जैसे आपके स्टडी टेबल के ऊपर शेल्व्स हैं, समथिंग इज हायर इन लेवल देन समथिंग, देन वी कैन यूज द प्रेपोजिशन अबव. ओके, नेक्स्ट प्रेपोजिशंस की अब थोड़े से हम क्वेश्चंस करते हैं और साथ साथ समझते जाते हैं. सो लेट्स लुक एट दिस क्वेश्चन. माई मदर एडवाइज मी टू स्टे डैश होम, वॉट शुड बी द आंसर, इन, एट, ऑन और फॉर. मेरी मदर ने मुझे एडवाइस करा कि मुझे घर पे रहना चाहिए, इन होम, एट होम, ऑन होम और फॉर होम. लेट्स सी हु ऑल आंसर करेक्ट. सो के आशुतोष इज गोइंग विद बी ऑप्शन, अनिरुद्ध इज ऑल्सो गोइंग विद बी ऑप्शन, देवेश इज ऑल्सो गोइंग विद बी ऑप्शन, एंड बी ऑप्शन इज एब्सोल्यूटली करेक्ट. चेतन का करेक्ट है, वरिंदर का करेक्ट है. ठीक है, ओके अनिरुद्ध, बलजिंदर, ठीक है, बिल्कुल बी ऑप्शन. माई मदर एडवाइस मी टू स्टे एट होम, रेस्ट ऑल आर रॉन्ग. डिड यू अप्लाई डैश दिस पोस्ट, क्या तुमने इस नौकरी, इस पोस्ट के लिए अप्लाई करा, टू दिस पोस्ट, एट दिस पोस्ट, फॉर दिस पोस्ट और ऑफ दिस पोस्ट. यू नो ऑल द रूल्स, है ना, उसके अकॉर्डिंगली कौन सा है क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर. डिड यू अप्लाई डैश दिस पोस्ट, सो ध्रुव सिंह राजपूत और चेतन सुमन का बिल्कुल करेक्ट है. डिड यू अप्लाई फॉर दिस पोस्ट, क्या तुमने इस पोस्ट के लिए अप्लाई करा है. अब बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा फॉर प्रेपोजिशन समझना, है ना. डिड यू अप्लाई फॉर दिस पोस्ट, बिल्कुल करेक्ट है. ठीक है, जिन्होंने भी फॉर टिक करा है. फॉर हम कब कब यूज करते हैं, जल्दी से समझेंगे कि फॉर प्रेपोजिशन हम कब कब यूज करते हैं. इट इज यूज टू इंडिकेट द यूज ऑफ समथिंग. ठीक है, जैसे हमने बोला दिस प्लेस इज फॉर एग्जिबिशंस एंड शोज, ये जो जगह है ये किस पर्पस के लिए है, एग्जिबिशंस के लिए है. आई बेक द केक फॉर योर बर्थडे, मैंने एक केक बनाया तुम्हारे बर्थडे के लिए. ठीक है, आई पुट अ नोट ऑन द डोर फॉर प्राइवेसी, मैंने दरवाजे पे एक नोट चिपका दिया, किस पर्पस के लिए, पर्पस बता रहे हैं. ठीक है, शी हैज बीन स्टडिंग हार्ड फॉर, किस लिए वो, आप पढ़ाई कर रहे हो एग्जाम्स के लिए, तो आपका पर्पस बता रहे हैं. तो फॉर का हम क्या प्रेपोजिशन का यूज होता है, एक तो टू इंडिकेट द यूज ऑफ समथिंग, जैसे यहाँ पे हमने बताया पर्पस, है ना, सब सेंटेंसेस में हमने बताया पर्पस. दूसरा क्या होता है फॉर का यूज, यूज टू मीन बिकॉज ऑफ, जैसे कि मेरा सेंटेंस है आई एम सो हैप्पी फॉर यू. ठीक है, मैं तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा खुश हूं, तो फॉर का यहाँ पे क्या मतलब है, यूज टू मीन बिकॉज ऑफ. सो यहाँ पे क्या है, आई एम सो हैप्पी एट यू नहीं, ऑन यू नहीं, इन यू नहीं, तुम्हारे लिए. ठीक है, वी फील डीपली सॉरी फॉर योर लॉस, जैसे तुम्हारी फैमिली में किसी की डेथ हो गई, सो आई एम फीलिंग वेरी सॉरी, सो वी फील डीपली सॉरी फॉर योर लॉस. ओके, फॉर दिस रीजन आई हैव डिसाइडेड टू क्विट दिस जॉब, फॉर स्टार्टिंग में लगा दिया, इस कारण से, फॉर दिस रीजन. तो फॉर का यहाँ पे प्रेपोजिशन का मतलब क्या समझ में आया आपको, यूज टू मीन बिकॉज ऑफ. ठीक है, और हम किस लिए फॉर को यूज कर सकते हैं, कभी हम टाइम के बारे में या कुछ ड्यूरेशन के रिलेशन में किसी सेंटेंस में कुछ ऐसी बात होती है, जैसे कि है ही हैज बीन फेमस फॉर मेनी डेकेड्स. डेकेड्स मतलब होते हैं कितने टाइम पीरियड के लिए, है ना, जैसे सेंचुरी होती है, डेकेड होता है 10 ईयर्स का टाइम पीरियड. सो ही हैज बीन फेमस फॉर, तो यहाँ पे हम क्या इंडिकेट कर रहे हैं, टाइम इंडिकेट कर रहे हैं. आई अटेंडेड द यूनिवर्सिटी फॉर 1 ईयर, कितने समय के लिए आपने अटेंड करा यूनिवर्सिटी में, 1 साल के लिए. दिस इज ऑल आई हैव फॉर टूडे, आज मेरे पास बस इतना ही है. तो इस तरह से भी हम फॉर प्रेपोजिशन को
यूज कर सकते हैं. इज दैट क्लियर? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. यू शुड टेक केयर डैश योर हेल्थ. नाउ लेट्स सी हु गिव मी द करेक्ट आंसर. यू शुड टेक केयर डैश योर हेल्थ, ऑफ योर हेल्थ, इन योर हेल्थ, एट योर हेल्थ या टू योर हेल्थ. ओके, यस, 3A बिल्कुल करेक्ट है. मुस्कान मेहरा का करेक्ट है, अनिरुद्ध का करेक्ट है, विराट चौहान का भी करेक्ट है, शजुदा प्रधान, हेतल त्रिवेदी. यू शुड टेक केयर ऑफ योर हेल्थ. तुम्हें अपनी हेल्थ के बारे में ध्यान रखना चाहिए. इन, एट, ऑन जिन बच्चों ने करा है उनका रॉन्ग है. यस, सुमन देवी, रुद्र प्रताप, सबका करेक्ट है ये वाला आंसर. सो ऑफ प्रेपोजिशन के लिए क्या रूल याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है. ऑफ प्रेपोजिशन यूज्ड फॉर बिलोंगिंग, रिलेटेड टू और कंसर्न्ड विद. ठीक है, जैसे आपने बोला द फर्स्ट पेज ऑफ द बुक, किताब का पहला पन्ना, द फर्स्ट पेज ऑफ द बुक. ओके, दैट इज द बैग ऑफ माई फ्रेंड सिस्टर. वो किसका बैग है, मेरी फ्रेंड की सिस्टर का. किसको बिलोंग कर रहा है, तो यूज्ड फॉर बिलोंगिंग टू, रिलेटिंग टू और कनेक्टेड विद. है ना, जिन बच्चों का रॉन्ग आया वो ध्यान से समझेंगे. आई ऑलवेज ड्रीम्ड ऑफ बींग रिच. मैंने क्या सपना देखा, कि मैं बहुत बड़ा आदमी बनूं. है ना, मेरे पास बहुत पैसे हों. आई ड्रीम्ड ऑफ बींग रिच. ओके, द सीक्रेट ऑफ दिस गेम, इस गेम का ये सीक्रेट है. द हाईलाइट ऑफ द शो. है ना, तो यहाँ पे ऑफ का क्या मतलब है, इट इज यूज फॉर बिलोंगिंग टू, इट इज यूज फॉर रिलेटिंग टू और इट इज यूज फॉर कनेक्टेड विद. है ना, तो रॉन्ग नहीं करना. फिर और क्या पर्पस है ऑफ का, कि हम किसी को रेफर कर रहे हैं, हम रेफरेंस के लिए भी ऑफ प्रेपोजिशन को यूज करते हैं. जैसे कि आपने बोला दिस इज अ पिक्चर ऑफ माय फैमिली, तो आप रेफर कर रहे हो उस पिक्चर को दिखा के, कि ये पिक्चर मेरे परिवार की पिक्चर है. आई गॉट अ डिस्काउंट ऑफ 10%. कितना डिस्काउंट मिला, 10% का. और ऑफ को हम तब यूज करते हैं जब हम किसी चीज का नंबर बताते हैं. जैसे आपने बोला आई ड्रैंक 3 cups ऑफ मिल्क. कितना मिल्क पिया आपने, कितने कप पिया, 3 cup. अ लार्ज नंबर ऑफ पीपल, बहुत सारे लोग इकट्ठे हुए, तो अ लार्ज नंबर ऑफ पीपल. है ना, आई हैड ओनली 4 hours ऑफ स्लीप. ठीक है, तो इन सब में भी जब हम कोई अमाउंट की बात कर रहे हैं, किसी पर्टिकुलर नंबर की बात कर रहे हैं, तब हम यूज करते हैं ऑफ प्रेपोजिशन. सो वेरी गुड, जिन बच्चों का भी करेक्ट आंसर आया है. अब सिंस और फॉर, दो बहुत इंपॉर्टेंट प्रेपोजिशन आप लोगों ने समझने हैं. ठीक है, सिंस और फॉर. सो सिंस हम कब लगाते हैं और फॉर कब लगाते हैं. ठीक है, सिंस प्रेपोजिशन हम लगाते हैं परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में, जब हम कोई पॉइंट ऑफ टाइम बताते हैं. चरण हैज बीन अवेटिंग द कैब सिंस 9 o'clock. वी हैव बीन लिविंग हेयर सिंस 2009. तो हम एक पॉइंट ऑफ टाइम के लिए लगाते हैं सिंस. और फॉर लगा सकते हैं, आपने बोला फॉर 5 years, फॉर 10 years, बट सिंस हम लगाते हैं कि परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में, कि कब वो एक्शन स्टार्ट हुआ था. ठीक है, और फॉर हम लगाते हैं एक ड्यूरेशन ऑफ टाइम, कितने टाइम पीरियड के लिए. ठीक है, तो वो आप लगा रहे हो, जैसे परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में आपका सेंटेंस है वी हैव लिव्ड हेयर फॉर, तो आपने एक टाइम पीरियड बताया 10 years, फॉर 5 years. ओके, अगस्ते हैज बीन अवेटिंग द बस फॉर 1/2 hour. तो परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में विद द पीरियड ऑफ टाइम, मतलब कितने समय तक वो एक्शन जो है चला, है ना, तब हम लगाते हैं फॉर प्रेपोजिशन. सो यू डोंट हैव टू कंफ्यूज. टेंसेस टॉपिक में भी मैंने आप लोगों को समझाया था सिंस और फॉर प्रेपोजिशन. जैसे आपने बोला इट हैज बीन रेनिंग सिंस मॉर्निंग, सुबह से बारिश हो रही है और अभी तक हो रही है. या आप बोलेंगे इट हैज बीन रेनिंग फॉर 5 hours, बट अगर कोई चीज सुबह से हो रही है, इट हैज बीन रेनिंग सिंस मॉर्निंग, तब आपका लगेगा सिंस प्रेपोजिशन. देन एक और इम्पॉर्टेंट प्रेपोजिशन है बाय. बाय मतलब कि आप ये काम कब तक कंप्लीट कर दोगे, या आपकी ये क्लास है कितने बजे तक खत्म हो जाएगी. तो बाय इज यूज टू एक्सप्रेस द डेडलाइन. ठीक है, जैसे आपको कोई होमवर्क कंप्लीट करना है, कोई प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है, या कोई पेमेंट करनी है, तो जैसे हमने सेंटेंस बनाया यू मस्ट कंप्लीट योर साइंस प्रोजेक्ट By this evening, आज शाम तक ही आपको कंप्लीट करना है. You need to find a job by the end of this year. Please send us the payment by tomorrow. कल तक मतलब आपको भेजनी ही भेजनी है. Please send us the payment by tomorrow. So quickly make sentences using by prepositions and send me those sentences where you are using by to express the deadline. Okay? By preposition. Then by also shows close position.
जैसे कि हम बोलते हैं नेक्स्ट टू, जैसे शी इज सिटिंग नेक्स्ट टू मी, तो हम ये भी बोल सकते हैं शी इज सिटिंग बाय मी. तो बाय हमें ये भी बताता है क्लोज पोजिशन. देर इज अ शॉप बाय द रोड, है ना, रोड के किनारे पे एक दुकान है, देर इज अ शॉप बाय द रोड, तभी भी हम बाय प्रपोजिशन यूज कर सकते हैं. और दूसरा पर्पज है बाय का, टू शो द रिलेशन ऑफ द डूअर. जैसे कि रुद्र वॉज बीटन बाय यू, ठीक है, तुम्हारे द्वारा. आई इंजॉय रीडिंग बाय माई सेल्फ, ठीक है, माई सेल्फ आपका प्रोनाउन है, आपको खुद रीड करना पसंद है. आई इंजॉय रीडिंग बाय माई सेल्फ. तो आपने डिफरेंट डिफरेंट केसेस देख लिए कि दैट हाउ डू वी यूज द बाय प्रपोजिशन, क्या क्या रूल्स हैं आपके बाय प्रपोजिशन यूज करने के. फिर बाय हम एज अ मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट भी यूज करते हैं. भूमि वेंट टू मेड्रास बाय ट्रेन, है ना, ट्रेन से वो गई, ट्रेन के द्वारा गई, तभी भी हम बाय प्रपोजिशन यूज कर रहे हैं. आई गो टू वर्क बाय कार, ओके. सो तेजस रुद्र प्रताप ने सेंटेंस बनाया है द प्रोजेक्ट विल बी कंप्लीटेड बाय 4 PM, बिल्कुल करेक्ट है. You gave to give me, थोड़ा सा रॉन्ग है बेटा, ठीक है. बाय टुमारो, एंड वाला पार्ट आपका सेंटेंस का करेक्ट है. नेक्स्ट है फ्रॉम. फ्रॉम क्या बताता है, एक स्टार्टिंग पॉइंट और कब से आपका जो एक्शन है वो स्टार्ट हुआ है, स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ एन एक्शन. और आप टिल के साथ भी फ्रॉम को यूज कर सकते हो. जैसे आपने बोला आई हैव माई इंग्लिश क्लास फ्रॉम 5 till 6, है ना, या 2-6, है ना, आप इस तरह से यूज कर सकते हो. जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल है द गैलरी इज ओपन फ्रॉम 9 AM, कब तक रहती है वो नहीं बताया यहाँ पे, कि बस 9 AM से गैलरी ओपन रहती है. द शॉप इज ओपन फ्रॉम 9 AM. तो स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ एन एक्शन के लिए हमने फ्रॉम यूज करा, ठीक है. और दूसरा पर्पज होता है फ्रॉम का, जब हम बताते हैं किसी पर्टिकुलर चीज का रीजन, कॉज, कारण क्या है. इट इज शोइंग द टेलिंग यू द रीजन ऑफ समथिंग. सपोज शी सफर्स फ्रॉम कैंसर, तो कैंसर से वो सफर कर रही है, तो आपने कौन सा प्रपोजिशन लगाया, फ्रॉम. सो इट इज टेलिंग यू द कॉज ऑफ समथिंग, ओके. और हम फ्रॉम को कैसे कैसे यूज कर सकते हैं, रिलेशन बिटवीन टू थिंग्स व्हेन टॉकिंग अबाउट द डिफरेंस. जैसे कि आपको फर्क नहीं समझ में आ रहा दो चीजों के बीच में, सो आई कांट डिस्टिंग्विश दिस फ्रॉम दैट, इस चीज को मैं इस चीज में से मुझे डिफरेंस नहीं समझ में आ रहा. सो व्हेन यू आर टॉकिंग, किसके बारे में आप बात कर रहे हो, डिफरेंस बिटवीन द टू थिंग्स यू कैन यूज फ्रॉम, ओके. ही टुक अ बुक फ्रॉम हिज पॉकेट, पॉकेट से उसने बुक निकाली, है ना. दे कॉल्ड मी फ्रॉम होम, है ना, सब में फ्रॉम है. वी वर्कड फ्रॉम मॉर्निंग टिल, यहाँ पे दो प्रेपोजिशन यूज हुई हैं, टिल या टू, दोनों में से कुछ भी हो सकता है, ठीक है. स्टार्टिंग टाइम पीरियड और एंडिंग टाइम पीरियड, ओके. द पॉपुलेशन हैज इंक्रीज्ड फ्रॉम 3 million to 50 million. तो स्टार्टिंग पॉपुलेशन कितनी है, कहाँ से कितनी हो गई है, आपने बोला फ्रॉम दिस टू दिस, तो दो प्रेपोजिशन यूज हुई हैं, फ्रॉम और टू. Then he works in his office from 9 AM to 5 PM. तो दो prepositions use हुई हैं यहाँ पे, from और to, ठीक है. So all these are examples of from and to prepositions. Okay, इस sentence में कौन सा preposition आएगा, the books are dash the table. Quickly, let me see. The books are dash the table. In the table, with the table, at the table, on the table. Shoaib Malik wrong. देवेश मिश्रा करेक्ट, ममता देवी करेक्ट, साक्षी जिंदल करेक्ट, हेतल त्रिवेदी करेक्ट. द बुक्स, सरफेस पे जब कोई चीज होती है तो क्या होता है, ऑन. द बुक्स आर ऑन द टेबल, है ना. आयुष शर्मा करेक्ट, सुमन करेक्ट, ओके. नेक्स्ट, ही इज वेरी हैप्पी डैश अस, वो हमसे बहुत खुश है, विद, टू, आफ्टर और इन. ही इज वेरी हैप्पी डैश अस, विद, टू, after या in, okay. He is very happy to us, he is very happy after us, okay. Arani का बिल्कुल correct है, he is very happy with us, वो हमसे बहुत ज़्यादा खुश है. Yes, Kala Ranjita का भी correct है. Gracie, two is wrong बेटा, he is very happy to us is wrong, वो हमसे बहुत खुश है, ठीक है. He is very happy with us, ठीक है, ये आपका pronoun आ गया, है ना. He is very happy, हमसे, टू नहीं, टू इज रॉन्ग. यस, मुस्कान मेहरा करेक्ट है, हर्षित कुमार शॉ बिल्कुल करेक्ट है, ओके. नेक्स्ट वन, आई हैव बीन इनवाइटेड टू अ वेडिंग डैश 15th August. इसमें क्या हो जाएगा प्रपोजिशन,
at, on, in or by. मुझे invite किया गया है. I have been invited to a wedding. Exact आपने क्या बताया है? Date. तो अभी अभी हमने क्लास में समझा है कि इसके साथ कौन सा प्रपोजिशन जाना चाहिए. I have been invited to a wedding dash 15th August. देवेश मिश्रा, रुद्र प्रताप, शोएब बिल्कुल करेक्ट है. On 15th August. जैसे आपने बोला माई बर्थडे इज ऑन 4th November, है ना. तो आप एक पर्टिकुलर डेट के साथ कौन सा प्रपोजिशन यूज करते हो? ऑन प्रपोजिशन. सो ऑल दोज हु आर गोइंग विद द बी ऑप्शन, इट इज एब्सोल्यूटली करेक्ट. माई ब्रदर्स एनिवर्सरी इज डैश 5th November. कौन सी डेट को है? ऑन, इन, एट या सिंस. मेरे ब्रदर की एनिवर्सरी इस डेट को है. ओके, ममता देवी बिल्कुल करेक्ट है. माई ब्रदर्स एनिवर्सरी इज ऑन. आयुष शर्मा का भी करेक्ट है. ऑन 5th November. ओके, अगर आपने रूल्स अच्छे से समझे हैं तो यू विल नॉट मेक अ मिस्टेक. सो ऑल दोज हु हैव मिस्ड, प्लीज सी द रिकॉर्डेड. अगर जिनका मिस हुआ, जिन्होंने लेट ज्वाइन किया, एंड रिमेंबर द रूल्स सो दैट यू गेट करेक्ट आंसर्स. लुक डैश द पिक्चर. एक पिक्चर लगी हुई है, आप बोल रहे हो आपको पिक्चर को देखना है. लुक फॉर द पिक्चर, लुक एट द पिक्चर, लुक अलोंग द पिक्चर और लुक ऑफ द पिक्चर. ठीक है, लुक डैश द पिक्चर. ओके, अवनी भारद्वाज ने सबसे पहले आंसर करा है. साक्षी जिंदल, ग्रेसी, उत्तराखंड गेमर, शोएब करेक्ट है. लुक एट द पिक्चर, है ना, पिक्चर को देखो. लुक एट द पिक्चर, वेरी गुड ऑल ऑफ यू. नेक्स्ट, आई लॉस्ट माई पर्स डैश द वे टू होम. इन द वे, एट द वे, बाय द वे या ऑन द वे. मैंने अपना पर्स खो दिया. आई लॉस्ट माई पर्स डैश द वे टू होम. लेट्स सी हु ऑल आर गिविंग द करेक्ट आंसर्स. ओके, साक्षी इज गोइंग विद द ऑप्शन बाय, देन देवेश इज गोइंग विद द ऑप्शन ऑन, शिवांगी इज गोइंग विद द ऑप्शन डी. ओके, आई एम गेटिंग डिफरेंट आंसर्स. उत्तराखंड गेमर इज गोइंग विद द ऑप्शन ऑन. आई लॉस्ट द पर्स, ठीक है, हम क्या बोलेंगे? ऑन द वे टू होम. ठीक है, जब मैं घर आ रहा था, रस्ते में था, ऑन द वे. ओके, डी ऑप्शन इज एब्सोल्यूटली करेक्ट. द सन विल नॉट राइज डैश 6 o'clock. फ्रॉम, बिफोर, सिंस या इन. द सन विल नॉट राइज, आप बोलो 6 बजे से पहले सूरज नहीं उगेगा, तो कौन सा प्रपोजिशन लगा सकते हैं आप? बिफोर, है ना. द सन विल नॉट राइज बिफोर, इन नहीं होगा, है ना, सिंस नहीं होगा, बिफोर 6 o'clock, है ना. ऑल दोज हु आर गोइंग विद द बी ऑप्शन, बिल्कुल शोएब, साक्षी करेक्ट है. ठीक है, देवेश मिश्रा का भी करेक्ट है. टोमैटो इज सेलिंग डैश 100 rupees अ किलो, है ना, केजी. किलो का मतलब है केजी. टोमैटो इज सेलिंग डैश 100 rupees अ केजी. बाय, विद, अप या एट, विच इज द करेक्ट प्रपोजिशन? जब हम किसी भी चीज के प्राइस को कोट करते हैं तो हम क्या यूज करते हैं? बिल्कुल, उत्तराखंड गेमर करेक्ट है, शिवांगी राय करेक्ट है, देवेश मिश्रा, देन साक्षी जिंदल. साक्षी जिंदल का रॉन्ग है. टोमैटो इज सेलिंग 100 rupees अ किलो, तो क्या बोलेंगे? एट. क्या लगाते हैं? कोई भी चीज का कोई प्राइस होता है तो हम बोलते हैं एट दिस मच. एट डी ऑप्शन इज एब्सोल्यूटली करेक्ट. ओके, जिनका भी डी ऑप्शन है, ये सोनिया चिप करेक्ट है, अवनी भारद्वाज का भी करेक्ट है. आई एम ग्रेटफुल डैश माई फ्रेंड्स फॉर देयर मॉरल सपोर्ट. आप थैंकफुल हो अपने फ्रेंड्स को, है ना, आप उनको अपना ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस कर रहे हो कि उन्होंने आपको सपोर्ट करा. तो अभी अभी मैंने आपको ये प्रपोजिशन समझाया है यहाँ पे कि कौन सा करेक्ट आना चाहिए, फॉर, टू, ऑफ और विद. अगर आपने ध्यान से अटेंड करा है तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट आएगा. बिल्कुल, अवनी का करेक्ट है, आरनी का करेक्ट है, शोएब का करेक्ट है, बिल्कुल, साक्षी जिंदल का करेक्ट है. फॉर, आई एम ग्रेटफुल फॉर माई फ्रेंड्स, नहीं, नॉट फॉर, आई एम ग्रेटफुल टू माई फ्रेंड्स. मैं अपने फ्रेंड्स को ग्रेटफुल हूँ. फॉर तो यहाँ पे है, मेरा मतलब है फॉर देयर मॉरल सपोर्ट. आप अपने फ्रेंड्स को ग्रेटफुल हो. आई एम ग्रेटफुल टू माई फ्रेंड्स, नॉट फॉर माई फ्रेंड्स. आप अपने फ्रेंड्स के प्रति अपना ग्रेटफुलनेस एक्सप्रेस कर रहे हो. सो आई एम ग्रेटफुल टू माई फ्रेंड्स फॉर देयर मॉरल सपोर्ट. यू मस्ट अपोलोजाइज डैश हिम फॉर योर रूड बिहेवियर. आपको उससे माफी मांगनी चाहिए. ठीक है, विद हिम, टू हिम, एट हिम या फॉर हिम. आपको उससे, यू मस्ट अपोलोजाइज, है ना, माफी मांगनी चाहिए टू हिम. जिनका भी आंसर है टू, बिल्कुल, दिनेश चौधरी, अवनी भारद्वाज, बलजिंदर कौर, हेतल त्रिवेदी, बिल्कुल करेक्ट है, है ना. आई एम, यू मस्ट अपोलोजाइज टू हिम. नेक्स्ट वन, ही वॉक्ड डैश द ब्रिज, है ना, ही वॉक्ड, वो ब्रिज के ऊपर गया. ऊपर तो हो जाएगा अबव, इन टू हो जाएगा अंदर,
आफ्टर या अक्रॉस, तो कौन सा सबसे सही बैठ रहा है? ब्रिज को क्रॉस करा ना, इधर से उधर गया ब्रिज के, तो क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन अवनी का करेक्ट है, ही वॉक्ड। शोएब का भी करेक्ट है, अक्रॉस द ब्रिज। साक्षी का भी करेक्ट है बिल्कुल, आसुद का भी करेक्ट है, मुस्कान का भी करेक्ट है, ही वॉक्ड अक्रॉस द ब्रिज। है ना, आपने कॉमन सेंस लगाना है कि कौन सा प्रेपोजिशन यहाँ पे सही बैठ रहा है। नेक्स्ट, द प्रोग्रेस रिपोर्ट ऑफ द स्टूडेंट्स विल बी सेंड टू द पेरेंट्स डैश द एंड ऑफ द वीक। जैसे आपकी प्रोग्रेस रिपोर्ट भेजी जाती है पेरेंट्स को, तो फ्रॉम द एंड ऑफ द वीक, बाय द एंड ऑफ द वीक, टू द एंड ऑफ द वीक या सिंस द एंड ऑफ द वीक। मैं हिंट दे रही हूँ आपको, ये क्या इंडिकेट कर रहा है? डेडलाइन। अभी मैंने समझाया था कि जब डेडलाइन होती है तो कौन सा प्रेपोजिशन होता है? बाय। है ना, बिल्कुल, जिनका बाय आंसर है साक्षी, आसुद गेमिंग, देन बलजिंदर कौर, अजय यादव, आयुष शर्मा। तो प्रोग्रेस रिपोर्ट भेजी जाएगी आपके पेरेंट्स को ये डेडलाइन तक, तो हम क्या बोलेंगे? बाय द एंड ऑफ दिस वीक, नॉट फ्रॉम, नॉट टू एंड नॉट सिंस। द नेबर्स कंप्लेंट डैश हाउ लाउड आर म्यूजिक वॉज। नेबर्स ने कंप्लेंट करी, अब अबाउट, ऑफ, एट या ऑन। द नेबर्स कंप्लेंट डैश हाउ लाउड, कितना ऊंचा म्यूजिक बज रहा था। तो कंप्लेंट, कंप्लेंट किस चीज के बारे में करते हैं? अबाउट समथिंग। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अबाउट। मुस्कान मेहरा, रुद्र प्रताप, बिल्कुल करेक्ट है, इट्स अंशु शुक्ला, ओके, अबाउट इज एब्सोल्युटली करेक्ट, हेतल करेक्ट है, द नेबर्स कंप्लेंट अबाउट, है ना, वी आर टॉकिंग अबाउट समथिंग, हम किसी चीज के बारे में बात कर रहे हैं, सो करेक्ट प्रेपोजिशन विल बी अबाउट। लास्ट ईयर आई वेंट डैश दिल्ली एंड आगरा डैश माई पेरेंट्स, है ना, दो प्रेपोजिशन आएंगी, लास्ट ईयर आई वेंट डैश दिल्ली एंड आगरा डैश माई पेरेंट्स। तो आप कहाँ पे गए थे? टू दिल्ली एंड आगरा। किसके साथ गए थे? पेरेंट्स के साथ गए थे, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, आई वेंट टू दिल्ली एंड आगरा विद माई पेरेंट्स। ओके, इज इट क्लियर? यस, बिल्कुल करेक्ट है, दिनेश चौधरी, हेतल त्रिवेदी, बिल्कुल करेक्ट है, अजय यादव का रॉन्ग है, देन साक्षी जिंदल करेक्ट है, ठीक है, डी ऑप्शन इज करेक्ट। स्मॉल चिल्ड्रेन गेट एडिक्टेड डैश मोबाइल और वीडियो गेम्स वेरी इजिली। डू यू ऑल गेट एडिक्टेड टू मोबाइल और वीडियो गेम्स? तो जल्दी से बताओगे यहाँ पे कौन सा प्रेपोजिशन आएगा? एट, टू, इन या विद? स्मॉल चिल्ड्रेन गेट एडिक्टेड डैश टू मोबाइल फोन्स, इन मोबाइल फोन्स, विद मोबाइल फोन्स। लेट्स सी, मुस्कान इज गोइंग विद द ऑप्शन बी ऑप्शन, देन ग्रेसी इज गोइंग विद द ऑप्शन डी ऑप्शन, करेक्ट है टू मोबाइल फोन्स, गेटिंग एडिक्टेड टू समथिंग, है ना, आप जो हैं छोटे बच्चे, सेंटेंस क्या कह रहे हैं, छोटे बच्चे जो हैं दे गेट एडिक्टेड, मतलब मोबाइल करते रहते हैं, है ना, और कुछ नहीं कर रहे, गेट एडिक्टेड टू अ पर्टिकुलर थिंग, नॉट इन, नॉट एट, इज दैट क्लियर? आदित्य इज सफरिंग डैश डेंगू फॉर लास्ट 10 days, विद डेंगू, फ्रॉम डेंगू, बाय डेंगू और ओवर डेंगू, विच इज द मोस्ट सूटेबल ऑप्शन चिल्ड्रेन? आदित्य इज सफरिंग डैश, एक पर्टिकुलर डिजीज हमने बोला, तो विद होना चाहिए, फ्रॉम होना चाहिए कि बाय होना चाहिए? ऑल दोज हु आर गोइंग विद द फ्रॉम ऑप्शन, ममता देवी, दिनेश चौधरी, आयुष शर्मा, सफरिंग फ्रॉम अ पर्टिकुलर डिजीज, ओके, आई एम सफरिंग फ्रॉम दिस, ओके, सो सफरिंग फ्रॉम डेंगू इज द करेक्ट ऑप्शन, इज दैट क्लियर? ही इज वर्दी डैश प्रेज एट, ऑफ, फॉर और सिंस, ठीक है, ही इज वर्दी डैश प्रेज, प्रेज मतलब तारीफ करना, है ना, सो ही इज वर्दी ऑफ प्रेज, वेरी गुड, ऑल दोज हु आर गोइंग विद द ऑफ ऑप्शन, ओके, अजय यादव का बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, आरनी का भी बिल्कुल करेक्ट है, एट प्रेज नहीं, ऑफ प्रेज, is that clear? So children, that is all for today's session. Thank you all for joining. All those who have missed can see the recorded session. Okay, please revise, make sentences based on prepositions. And all those who are new, kindly subscribe to the YouTube channel as well and kindly like the video. And just let me know in the comment section that you learned something new today about prepositions. And for your homework, please practice and make sentences for all the prepositions that we have covered up in today's class. Okay? Okay, Jatin. Okay, bye-bye. Muskan Mehra, Ashut Gaming, Divansh Roy, Arani. Thank you everyone for today's session and see you again in the next session. We'll be taking up another new topic. Okay? Bye-bye for now and take care and keep revising, keep practicing. Love you all. Thank you. ¶¶